राजपूत है और हमारी रेजिमेंट राजपूतों की रेजिमेंट है। हमारे होते हुए दुश्मन हमारे देश में कदम नहीं रख सकता। आज हमारे आन के इम्तिहान की घड़ी आ गई है और हम राजपूत इसी घड़ी के लिए जीते हैं। हम खून का आखिरी कतरा बहा देंगे, लेकिन इस पोस्ट को नहीं